रात के 12 बज रहे हैं और ये इसका मॉडिफिकेशन करने वाला है इसकी दोन का। बोलेगा वो जो नेक्स्ट से निकलता है ना, क्या बोलते हैं उसको, यदि करके दिखाएगा भाई, इसके करके दिखा कर। नहीं थैंक यू सो मच। कुछ नहीं होगा यार, कुछ नहीं होगा। अरे नीचे तो नीचे आ जा, सच में कुछ नहीं होगा। नीचे आ जा, बैठ कुछ नहीं होगा। देख निकलेगा इसका। लूज कुछ नहीं होगा। तुम ये तो गया। रुक ना भाई, कुछ नहीं होगा। लूज रख दो। बालूज है भाई। अरे लूज में रखना भाई। अरे क्या हुआ? अरे कुछ नहीं होगा। निकल गया। नहीं उनका नहीं है। आपको नहीं मैं जीना है थोड़े बहुत दिन यार अभी। नहीं भाई। रुक जा, नहीं